ਭਾਵ ਹੈ ਬਾਪ ਜੈਸੀ ਮਾਈ ਜਿਸੀ ਜਿਵੇਂ ਮਾਤਾ ਪਿਤਾ ਬਾਲਕ ਨੂੰ ਰੱਖਦੇ ਨੇ ਸਾਡਾ ਪੁੱਤਰ ਹੈ ਇਤਨਾ ਪਰਮੇਸ਼ਰ ਰੱਖਦਾ ਹੈ ਪ੍ਰਭ ਕੀ ਸਰਨ ਉਭਰੈ ਸਭ ਕੋਇ ਕਰਨ ਕਰਾਵਨ ਪੂਰਨ ਸਚ ਸੋਇ ਹੇ ਪਿਆਰਿਓ ਪ੍ਰਭੂ ਦੀ ਸ਼ਰਨ ਵਿੱਚ ਸਭ ਕੋਈ ਬਚਦਾ ਹੈ ਕੋਈ ਵੀ ਆ ਜਾਵੇ ਸ਼ਰਨ ਵਿੱਚ ਪਾਪੀ ਆਇਆ ਪੁੰਨੀ ਆਇਆ ਉਹ ਤਰ ਜਾਂਦਾ ਹੈ ਕਿਉਂਕਿ ਕਰਨ ਕਰਾਵਣ ਨੂੰ ਪੂਰਨ ਸੋਈ ਸੱਚਾ ਸਮਰੱਥ ਮੇਰਾ ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਹੈ ਆਪ ਮਨ ਵਸਿਆ ਕਰਨ ਹਾਰਾ ਪੈ ਬਿਨ ਸੇ ਆਤਮ ਸੁਖ ਸਾਰਾ ਪਾਤਸ਼ਾਹ ਫਰਮਾਉਂਦੇ ਨੇ ਸਾਡੇ ਤੋਂ ਆਪ ਮਨ ਵਿੱਚ ਕਰਨ ਖਾਰ ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਵਸਿਆ ਭੈ ਨਿਵਿਰਤ ਹੋ ਗਏ ਆਤਮ ਸੁਖ ਸਾਰਾ ਪ੍ਰਾਪਤ ਹੋਇਆ ਮੇਰਾ ਕਰ ਕਿਰਪਾ ਆਪਣੇ ਜਨ ਰਾਖੇ ਜਨਮ ਜਨਮ ਕੇ ਕਿਲ ਵਿਖਲਾਥੇ ਕਿਰਪਾ ਕਰਕੇ ਆਪਣੇ ਦਾਸ ਆਪ ਰੱਖ ਲਏ ਪਰਮੇਸ਼ਰ ਨੇ ਜਨਮ ਜਨਮਾਤਰਾਂ ਦੇ ਪਾਪ ਵੀ ਨਾਸ ਹੋ ਗਏ ਪਿਆਰੇ ਕਹਿਣ ਨਾ ਜਾਏ ਪ੍ਰਭ ਕੀ ਵਡਿਆਈ ਨਾਨਕ ਦਾਸ ਸਦਾ ਸਰਣਾਈ ਹੇ ਭਾਈ ਉਸ ਪਰਿਪੂਰਨ ਪਰਮਾਤਮਾ ਦੀ ਵਡਿਆਈ ਸੋਭਾ ਕਹੀ ਨਹੀਂ ਜਾਂਦੀ ਅਗਾਧ ਬੋਧ ਹੈ ਉਹ ਵੱਡਾ ਮਾਲਕ ਸਮਰੱਥ ਹੈ ਮੇਰਾ ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਅਸੀਂ ਦਾਸ ਸਦੀਵੀ ਹੀ ਉਸ ਪਰਮੇਸ਼ਰ ਦੀ ਉਸ ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਦੀ ਛੰਡ ਵਿੱਚ ਹਾਂ ਨਾਨਕ ਦਾਸ ਸਦਾ ਸਰਣਾਈ ਰਾਗ ਗੌੜੀ ਚੇਤੀ ਮਹੱਲਾ ਪੰਜੋ ਦੋ ਪਦ ਇੱਕ ਓਅੰਕਾਰ ਸਤਿਗੁਰ ਪ੍ਰਸਾਦ ਰਾਮ ਕੋ ਬਲ ਪੂਰਨ ਪਾਈ ਤਾਤੇ ਬ੍ਰਿਥਾ ਨਾ ਵਿਆਪੈ ਕਾਈ ਹੇ ਭਾਈ ਦਾਸਾਂ ਨੂੰ ਰਾਮ ਦਾ ਬਲ ਪੂਰਨ ਹੈ ਕਿਉਂਕਿ ਰਾਮ ਪਰਮੇਸ਼ਰ ਆਪਣੇ ਦਾਸਾਂ ਦੀ ਰੱਖਦਾ ਹੈ ਤੁਸੀਂ ਰਾਮ ਦੇ ਬਲ ਸੇ ਕੋਈ ਆਦ ਵਿਆਦ ਉਪਾਦ ਰੂਪ ਪੀੜਾ ਨਹੀਂ ਵਿਆਪਦੀ ਕਿਉਂਕਿ ਬਲ ਉਸ ਰਾਮ ਪਰਮੇਸ਼ਰ ਦਾ ਬਖਸ਼ਿਸ਼ ਹੈ ਉਸ ਦਾਤੇ ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਦੀ ਉਹ ਰੱਖਦਾ ਹੈ ਆਪਣੇ ਪਿਆਰਿਆਂ ਦੀ ਜੋ ਜੋ ਚਿਤ ਵੈ ਦਾਸ ਹਰ ਮਾਈ ਸੋ ਸੋ ਕਰਤਾ ਆਪ ਕਰਾਈ ਹਰੀ ਦਾ ਦਾਸ ਹਰੀ ਦਾ ਪਿਆਰਾ ਜੋ ਜੋ ਵੀ ਸੰਕਲਪ ਚਿਤਵ ਦਾ ਹੈ ਪਿਆਰਿਆ ਜੋ ਜੋ ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਦੇ ਦਾਸ ਨਿਰਭਉ ਹੋ ਗਏ ਗੁਣ ਗਾਉਂਦੇ ਨੇ ਬਖਸ਼ਿਸ਼ਾਂ ਲੈਂਦੇ ਨੇ ਜੋ ਜੋ ਚਿਤ ਵੈ ਦਾਸ ਹਰ ਮਾਈ ਸੋ ਸੋ ਕਰਤਾਪ ਕਰਾਈ ਮਾਇਆਪਤੀ ਹੀ ਭਾਈ ਇਸ ਦੁਆਰੇ ਹੂਆ ਚਾਹੀਏ ਸੋ ਕਰਤਾ ਆਪ ਕਰਵਾ ਦਿੰਦਾ ਉਹ ਪੈਜ ਰੱਖਦਾ ਹੈ ਮੇਰਾ ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਨੈਂਦਕ ਕੀ ਪ੍ਰਭ ਪਤ ਗਵਾਈ ਨਾਨਕ ਹਰ ਗੁਣ ਨਿਰਭਉ ਗਾਈ ਨਿੰਦਕ ਦੀ ਜੋ ਨਿੰਦਿਆ ਕਰਦਾ ਹੈ ਕਬੂਲ ਬੋਲਦਾ ਹੈ ਪਰਿਪੂਰਨ ਪਰਮਾਤਮਾ ਨੇ ਪਤ ਵਿਗਾੜ ਦਿੱਤੀ ਨਿੰਦਕ ਦੀ ਕਿਉਂਕਿ ਨਿੰਦਕ ਆਪਣੀ ਜੜ ਨੂੰ ਆਪ ਉਪਟ ਲੈਂਦਾ ਆਪਣ ਹੱਥੀ ਆਪਣੀ ਜੜ ਆਪ ਉਪਟੈ ਨਿੰਦਕ ਕਿਉਂਕਿ ਨਿੰਦਕ ਦਾ ਭਲਾ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦਾ ਉਹ ਨਰਕਾਂ ਵਿੱਚ ਜਾਂਦਾ ਹੈ ਨਿੰਦਾ ਤਾਂ ਕਿਸੇ ਦੀ ਵੀ ਕਰਨੀ ਉਚਿਤ ਭਲੀ ਨਹੀਂ ਨਿੰਦਾ ਭਲੀ ਕਿਸੇ ਕੀ ਨਾ ਹੀ ਮਨਮੁਖ ਮੁਗਧ ਕਰਨ ਮੋਹ ਕਾਲੇ ਤਿੰਨ ਨਿੰਦਕਾਂ ਨਰਕੇ ਘੋਰ ਪਵਨ ਕਿਉਂਕਿ ਘੋਰ ਨਰਕ ਵਿੱਚ ਨਿੰਦਕਾਂ ਨੂੰ ਪਾਇਆ ਜਾਂਦਾ ਮੋਹ ਕਾਲੇ ਹੁੰਦੇ ਨੇ ਪਾਤਸ਼ਾਹ ਫਰਮਾਉਂਦੇ ਨੇ ਨਿੰਦਕ ਦੀ ਪਰਿਪੂਰਨ ਪਰਮਾਤਮਾ ਨੇ ਪਤ ਵਿਗਾੜ ਦਿੱਤੀ ਜੋ ਨਿੰਦਕ ਹੈ ਹਰੀ ਦੇ ਦਾਸ ਨਿਰਭਉ ਹੋਏ ਗੁਣ ਗਾਉਂਦੇ ਨੇ ਕਿਉਂਕਿ ਰੱਬ ਦੇ ਜਨ ਦਾ ਨਿੰਦਕ ਤਾਂ ਤਰਦਾ ਹੀ ਨਹੀਂ ਸਾਧਕਾ ਨਿੰਦਕ ਕੈਸੇ ਤਰੈ ਸਦ ਪਰ ਜਾਨੋ ਨਰਕ ਹੀ ਪਰੈ ਗੌੜੀ ਮਹੱਲਾ ਪੰਜੋ
भुज बल वीर ब्रह्म सुख सागर गरत परत गह लेहो अंगुरिया। भुज बल वीर ब्रह्म सुख सागर गरत परत गह लेहो अंगुरिया। जिस पर वाहिगुरु वाहिगुरु परमेश्वर दासां पर प्रसन्न हुंदा है, जिस करके सो पातशाह बेनती दा प्रकाव दिखाउंदे होए पावन वचन कहंदे ने, भुज बल वीर ब्रह्म सुख सागर। हे ब्रह्म सुखां दे समुंदर, सुखां दे सागर, सुख रूप हे वीर सूरमे, हे बल भद्र दे भाई, संसार रूपी खात विच परते दी अपनी भुजा दे बल करके प्रेरणा सकत करके मेरी विरती रूपी उंगली पकड़ लवो। गादत परत गह ले हो अंगुरिया, तू आप उंगली फड़ मेरे वाहिगुरु। श्रवण न सुरत नैन सुंदर नहीं, आरत द्वार रटत पेंगुरिया। शस्त्र दा श्रवण रूप मेरे कन भी नहीं पातशाह, सो तू प्रीति भी मेरी नहीं, मेरे ज्ञान रूपी सुंदर नेत्र भी नहीं। दुखी होया तेरे दरवाजे, सतसंग विच तेरा नाम जपदा खां, तेरे गुण गाउंदा खां। कैसा खां निष्काम कर्मा रूपी मेरे चरण भी नहीं। दीनानाथ अनाथ करणा मैं, साजन मीत पिता मैं तरिया। ये गरीबां दे मालक दया रूप मुझ गरीब दा, मन दा प्यारा पिता माता रूप एक तू ही तू है। चरण कमल हिरदय गह नानक, सागर संत पार उतरिया। जिन्हां ने तेरे चरण कमल हिरदे विच ग्रहण कीते वसाए, तिन संतां नूं तैं भै दे देने वाले, संसार समुद्र तो पार कर लिया। सानू भी पार करो, आप बख्शिश करके तारो, ज्यों जानो त्यों राख। हर प्रभ तेरे आ, सतगुरु ज्यों भी जानो रख लवो तेरे हाँ। राग गौड़ी वैरागणो महला पंजो, एक ओंकार सतगुर प्रसाद। दया गुसाई मी शीतला तू, संग हमारा वास जियो। दया गुसाई मीतला तू, संग हमारा वास जियो। हे प्रेरक, हे पृथ्वी दे मालक, हे प्यारे तू साडे साथ ही बस अपरोख रह। तुज बिन करी ना जीवना, त्रिग रहना संसार। तेरे तो बिना साडा घड़ी मात्र जीवना नहीं हुंदा। जिन्हां नूं तेरा वियोग, तिन्हां दा संसार विच रहना त्रिग है। जी प्राण सुख दाता, निमख निमख बलहार जी। ये जीवां दे प्राणा दे सुख देने वाले, मैं निमख निमख विखे बलहार कुर्बान जांदा हां। खासत अलंबन देह प्रभ गर तो उदर गोपाल। ही मेरी परिपूर्ण परमात्मा, अपने खत दा आसरा दे मैनू। हे गोपाल संसार रूपी खाते तो निकाल, बाहां पकड़ गुर काढ़िया सोई उतरिया पाल। तू आप ही बख्शिश मेहरामत कर, मोहे निरगुण मत थोरिया। तू सद ही दीन दयाल। ही मेरे पातशाह गरीब नवाज, मैं निर्गुण दी बुद्धि थोड़ी है, औगणा दा भरिया सा। तू सदीवी दीन दयाल, दीन बंधु है, दीन दयाल परोसे तेरे। सब परवान चढ़ाया वेड़े, क्योंकि तेरे ते भरोसा है। प्रतीत है कि मेरा मालक वड्डा है। तू कर्णहार दाता है, मोहे निर्गुण मत थोरिया।
तू सद ही दीन दयाल, तू सदीवी दीन बंधु दीन दयाल। कोट पराध हमारी खंड हो, अनक विधि समझाव हो, हम अज्ञान अलप मत थोड़ी, तुम आपन विरद दिखाओ, साड़ी ता मत थोड़ी है। कि मेरे सतगुरु गरीब नवाज तेरा विरद है, आप अपने जना दी फैज रख, तुम्हारी शरण तुम्हारी आसा, तुम ही सज्जन सुहेले, राखो राखन हार दयाला, नानक करके गोले तेरे कर दे गोले। क्या सुख तेरे समला कवन बिरी बीजार। ही मेरी परवरगार गुरु नानक तेरे दिते हुए सुखा नू क्या क्या याद करा, कि तेरे उपकार मेरे उपर बहुत ने, तू अनेक भरी उपकार किए ने, उन्होंने असी देण नहीं दे सकते। ओ किन प्रकार के तेरा विचार करा, क्या सुख तेरे समला कवन विधि विचार, शरण समाई दास हित ऊचे अगम अपार। ही मेरी परवरगार वाहेगुरु सर्व तो उचे अगम पार, अपने सेवकां विच प्रीति करदे हो, छड़े आया नू अपने विच समा लैंदे हो, तेरा विरत है। सगल पदार्थ अष्ट सिद्ध नाम महारस मान, पातशाह फरमाउंदे ने संपूर्ण पदार्थ धर्म अर्थ काम मोख अणमा महमादक अठो सिद्धियां महारस, जो आत्मा आनंद है इसको महारस कहते हैं। सो यह सब तेरे नाम दे जपण दे विच ही आ जाते ने, जो जपदा प्यारे हो उसते सुते ये बख्शीशा रहमता मेरे वाहे गुरु गुरु नानक दिया हो जाती ने। सो परसन भए के सुवासे जन हर गुण गाके, हे केशव जिन्हां पर आप भली प्रकार प्रसन्न होए हो दयाल होए, ओ पुरश की मेरे प्रभु तेरे गुण गाउंदा दिन रात तेरी सिफत कीर्ति करदा है। मात पिता सुत बंद पो तू मेरे प्राण आधार, माता पिता पुत्र भाई और मेरे प्राण आधार, सब तू ही तू है कोई दूजा नहीं। साध संग नानक भजै बिखतरिया संसार, साध संग द्वारा तेनू मैं जपदा हां अराधदा हां, क्योंकि तेरी भजन करके बिख रूप दुखदाई संसार समुद्र तर लिया, क्योंकि प्यारी जो जपदा है परमेश्वर दे नाम अवश्य ही इस कठिन भव सागर तो तर जाता है। एक नाम तारे संसार, जिस नाम नू ही धन धन बाबा नंद सिंह महाराज जी ने जपया, आप जपया जपाया भगती दे भंडारे खोल दिते। गौड़ी वैरागणो महला पंजोवां, रहोए के शांत कै घर एक ओंकार सतगुर प्रसाद। रहोआ संता की जात विशेष है कोई राम प्यारो गावे, सर्व कल्याण सुख सच पावे। गुरु अर्जुन देव महाराज जी पावन उपदेश दिंदे ने प्यारे हो, है कोई राम प्यारो गावे, हे भाई जो परमेश्वर दे गुणा नू गावे नाम नू जपे, सो राम दा प्यारा कोई विरला है न विरले ना ही घने ऐल फकड़ संसार। जिन्हां दो रंग लगे आ जो गुण गाउंदे नहीं ओह विरले ने, क्योंकि जस गाया गावन वाला सर्व कल्याण सरगुण निर्गुण मोख मुख नीचे करके उपा लैंदा है, भाव मुक्त हो जाता जो गुण गाउंदा कोई भी गा। पातशाह का उपदेश एक वास्ते नहीं,
कत्तरी ब्रह्मण सूद वैस अपदेश चहो वरना कौ सांझा। क्योंकि गुरु का सांझा अपदेश है, वह सांझा ही सतगुरु सभना का है। सांझा साहिब बाप हमारा, नौ निद तेरा अखुट भंडारा। बन बन खोजत फिरत बैरागी, बिरले काहू एक लिव लागी। उदासीनता दा चिन्ह धार के बन बन विच सन्यासी उदासी बन के खोज दे फिरदे ने प्यारे। परंतु प्रीति किसे वेले एक दी ही लगी, फिरदे तां बड़े पर प्रीति किसे एक वेले दी है। जिन घर पाया से बड भागी, जिन्हां ने मेरे वाही गुरु परमेश्वर नूं पा लिया वो वड्डियां भागां वाले परबल पुन्नां वाले ने। ब्रह्मादिक सनकादिक चाख जोगी जति सिद्ध घर आख। ब्रह्मा जी शिव शंकर महाराज जी सनकादिक वो भी चाहुंदे ने, जोगी जति सिद्ध भी मेरे वाहे गुरु परमेश्वर नूं चाहुंदे ने। प्यारे उचारदे ने गुण गाउंदे ने, आख है संस्कृत पद है। जोगी जति सिद्ध खर आख है, जिस है प्राप्त सो खर गुण गाख। जिसनु गुरु प्राप्त है सो वाहे गुरु दे गुण गाउंदा, नाम जपदा ओ विचारदा है। ताकि सरण जिन बिसरत नाही, बड़ भागी हर संत मिलाही। इहनू मेरा वाहे गुरु विसरदा नहीं, तिना दी शरण लै लई। बड़ भागी पुछ वड्डियां भागां वाले वाहे गुरु दे संतां नूं मिलदे ने। प्यारे क्योंकि भागां तों बिना रब दे जन नहीं मिलदे। भाग होआ गुर संत मिलाया, प्रभ अवनासी घर मह पाया। जन्म मरण तह मूले ना, तीन सतसंगियां नूं जो गुरु नानक दे घर दे सतसंगी बन गए, जपदे ने जपाउंदे ने, रंग लग्गिया है, लाहा लैंदे ने, जन्म ते मरण नहीं उहनां नूं। तिन्हां दे साथ मिल के इस तरह आपां भी बेनती करिए। पातशाह फरमाउंदे ने कर कृपा मिल प्रीतम प्यारे, बिनो सुनो प्रभ ऊच अपारे। हे मन तन दे प्यारे दया करके मिला, मेरे वाहे गुरु कृपा कर। ऊच अपारे ये बेनती मेरी सुन, तेरे अगे बेनती है। नानक मांगत नाम अधारे, की मेरी गरीब नवाज पातशाह तेरे नाम दा ही मैं आसरा मंगदा हां। टेक तेरे नाम दी जाचक मंगर दान दे प्यारे, ये दान मंगदा हां तेरे दर तो तेरी शरण विच आया हां। अपना नाम दे विसर नाहीं दाता, अपना नाम दे गुण गावां दिन रात नानक चाओ एहो इच्छा है पातशाह। दिन रात तेरी गुण गावां, तेरी बंदगी विच जोड़ां, ए बख्शिश मेहरामत कर। राग गौड़ी पूरवी महला पंजोवां, एक ओंकार सतगुर प्रसाद। कवन गुण प्राण पत मिलो वेरी माया। हे संत जनो केड़े गुणा करके मैं जीवन रूपति प्राणा दे पति नू मिला, केड़े गुणा नाल रीझदा है मेरा प्रीतम। अरूपहीन बुद्ध बालहीनी, मोहे परदेसन दूर ते आई। ਦੀ ਸਫਾਈ ਤੋਂ ਵੀ ਮੈਂ ਰਹਿੰਦਾ ਹਾਂ, ਬੁੱਧੀ ਦੇ ਬਲ ਤੋਂ ਵੀ ਹੀਣੀ ਹਾਂ, ਸਸਤਰ ਵੀ ਪੜੇ ਨਹੀਂ ਮੈਂ, ਪ੍ਰਦੇਸ਼ਣ ਹਾਂ ਦੂਰ ਦਾ ਪੈਂਡਾ ਕਹਿ ਦੂਰ ਤੋਂ ਆਈ ਹਾਂ। ਮੋਹੇ ਪ੍ਰਦੇਸ਼ਣ ਦੂਰ ਤੇ ਆਈ।
अपनी सूब तो भुली हुई। 84 विच भरम दी दूल दा भाव कि आपां प्यारे 84 लख जुनियां चों आए ਹੋ ਆਇਆ ਦੂਰੋਂ ਚੱਲ ਕੇ ਮੈਂ ਤੱਕੀ ਤੋ ਸਰਣਾਏ ਜੀਓ ਮੈਂ ਆਸਾ ਰੱਖੀ ਚਿਤ ਮੈਂ ਮੇਰਾ ਸਭੋ ਦੁੱਖ ਗਵਾਏ ਕਿਉਂਕਿ ਦੂਰ ਦਾ ਪੈਂਡਾ ਅਨੇਕਾਂ ਜਨਮਾਂ ਤੋਂ ਆਪਾਂ ਗੁਜ਼ਰ ਕੇ ਆਏ ਹਾਂ ਇੱਕ ਪਰਮੇਸ਼ਰ ਨੇ ਦਇਆ ਕੀਤੀ ਇਹ ਅਮੋਲਕ ਜਨਮ ਸੁੰਦਰ ਮਨੁੱਖਾ ਜਨਮ ਦਿੱਤਾ ਹੈ ਇਹ ਬੇਨਤੀਆਂ ਉਸ ਮਾਲਕ ਪਰਵਰਗਾਰ ਅੱਗੇ ਸੱਚੇ ਪਾਤਸ਼ਾਹ ਰੂਪਹੀਨ ਬੁੱਧ ਬਲਹੀਨੀ ਮੋਹੇ ਪਰਦੇਸਨ ਦੂਰ ਤੇ ਆਈ ਦੂਰ ਦਾ ਪੈਂਡਾ ਹੈ 84 ਲੱਖ ਜੁਨੀਆਂ ਚੋ ਆਈ ਭਰਮ ਦੀ ਹੋਈ ਹੁਣ ਮਨੁੱਖਾਂ ਜਨਮ ਮਿਲਿਆ ਹੈ ਨਾ ਹੈ ਨ ਦਰਬ ਨ ਜੋਬਨ ਮਾਤੀ ਮੋਹੇ ਅਨਾਥ ਕੀ ਕਰੋ ਸਮਾਈ ਕੀ ਮੇਰੇ ਪ੍ਰਭੂ ਮੇਰੇ ਪਾਤਸ਼ਾਹ ਮੇਰੇ ਪਾਸ ਦੈਵੀ ਗੁਣ ਰੂਪੀ ਧਨ ਵੀ ਨਹੀਂ ਨਾ ਪ੍ਰੇਮ ਰੂਪੀ ਜਵਾਨੀ ਕਰਕੇ ਮੈਂ ਮਸਤ ਮੁਝ ਗਰੀਬਣੀ ਦੀ ਮੋਹੇ ਅਨਾਥ ਕੀ ਕਰੋ ਕਿਉਂਕਿ ਮੈਂ ਗਰੀਬਣੀ ਹਾਂ ਹੀ ਮੇਰੇ ਪਾਤਸ਼ਾਹ ਬਹੁਤ ਗਰੀਬਣੀ ਦੀ ਪਰਮੇਸ਼ਰ ਵਿੱਚ ਮਲਾਣੀ ਕਰੋ ਆਪ ਮਲਾਵੋ ਜੇ ਕਹੇ ਸਾਡੇ ਵਿੱਚ ਮਿਲ ਕੇ ਤੂੰ ਕਿਆ ਚਾਹੁੰਦੀ ਹੈ ਪਾਤਸ਼ਾਹ ਫਰਮਾਉਂਦੇ ਨੇ ਖੋਜਤ ਖੋਜਤ ਭਈ ਵੈਰਾਗ ਪ੍ਰਭ ਦਰਸਨ ਕੋ ਫਿਰਤ ਤਸਾਈ ਖੋਜਦੀ ਮੈਂ ਵੈਰਾਗਣ ਹੋ ਗਈ ਮਨ ਵੈਰਾਗ ਭਇਆ ਦਰਸਨ ਦੇਖਣੇ ਕਾ ਜਾਓ ਧਨ ਸੋ ਤੇਰਾ ਥਾਨ ਮਨ ਵੈਰਾਗੀ ਹੈ ਦਰਸ਼ਨ ਦੀ ਅਭਲਾਖਾ ਮੈਂ ਪਰਮੇਸ਼ੁਰ ਦੇ ਦਰਸ਼ਨ ਦੀ ਪਿਆਸੀ ਫਿਰਦੀ ਹਾਂ ਕੀ ਮੇਰੇ ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਪਰਮੇਸ਼ੁਰ ਦੀ ਪ੍ਰਾਪਤੀ ਔਰ ਸ਼ਾਂਤੀ ਦੀ ਇੱਛਾ ਹੈ ਖੋਜਤ ਖੋਜਤ ਭਈ ਵੈਰਾਗਨ ਪ੍ਰਭ ਦਰਸਨ ਕਹੋ ਫਿਰਤ ਤਸਾਈ ਦੀਨ ਦਇਆਲ ਕਿਰਪਾਲ ਪ੍ਰਭ ਨਾਨਕ ਸਾਧ ਸੰਗ ਮੇਰੀ ਜਲਨ ਬੁਝਾਈ ਜਬ ਐਸੇ ਦੀਨ ਹੋ ਕੇ ਪਿਆਰੇ ਹੋ ਬੇਨਤੀਆਂ ਰਜੋਈਆਂ ਕੀਤੀ ਫਿਰ ਸਾਧ ਸੰਗਤ ਅੱਗੇ ਬੇਨਤੀ ਕੀਤੀ ਤਬ ਦਿਆਲੂ ਕਿਰਪਾਲੂ ਮਿਹਰਬਾਨ ਸੰਤ ਜਨਾਂ ਨੇ ਕਿਰਪਾਲੂ ਪ੍ਰਭੂ ਨੂੰ ਬੁਲਾ ਕੇ ਮੇਰੀ ਤ੍ਰਿਸ਼ਨਾ ਰੂਪ ਅਗਨੀ ਬੁਝਾ ਦਿੱਤੀ ਕਿਉਂਕਿ ਸੰਤ ਆਪ ਮਿਲੇ ਨੀ ਉਹ ਬੁਲਾ ਦਿੰਦੇ ਨੀ ਭਾਈ ਸਾਹਿਬ ਵੀ ਕਹਿੰਦੇ ਨੇ ਗੋਇਆ ਜੇਕਰ ਅੱਖ ਤੇਰੀ ਵੀ ਗੋਇਆ ਜੇਕਰ ਅੱਖ ਤੇਰੀ ਵੀ ਰੱਬ ਦੇਖਣਾ ਚਾਹੇ ਛੇਤੀ ਜਾ ਤੂੰ ਸੰਤਾਂ ਦੇ ਵੱਲ ਉਹ ਰੱਬ ਵਿਖਾਲਣ ਆਏ ਉਹ ਆਪ ਮਿਲੇ ਨੇ ਮਲਾਵਣ ਆਏ ਨੇ ਗੌੜੀ ਮਹਲਾ ਪੰਜੋਵਾ ਪ੍ਰਭ ਮਿਲਵੇ ਕੋ ਪ੍ਰੀਤ ਮਨ ਲਾਗੀ ਭਾਏ ਲਗੋ ਮੋਏ ਕਰੋ ਬੇਨਤੀ ਕੋ ਸੰਤ ਮਿਲੈ ਵੱਡ ਭਾਗੀ ਪਰਮੇਸ਼ੁਰ ਦੇ ਮਿਲਣੇ ਦੀ ਮਨ ਵਿੱਚ ਪ੍ਰੀਤੀ ਲੱਗੀ ਜੇਕਰ ਕੋਈ ਵੱਡੇ ਪੁੰਨਾਂ ਵਾਲਾ ਵੱਡਿਆਂ ਭਾਗਾਂ ਵਾਲਾ ਮੈਨੂੰ ਰੱਬ ਦਾ ਜਨ ਸੰਤ ਮਿਲ ਜਾਵੇ ਤੋ ਮੈਂ ਚਰਨਾਂ ਵਿੱਚ ਲੱਗ ਕੇ ਬੇਨਤੀ ਕਰਾਂ ਭਾਏ ਲੱਗੋ ਮੋਹੇ ਕਰੋ ਬੇਨਤੀ ਕੋ ਸੰਤ ਮਿਲੈ ਵੱਡ ਭਾਗੀ ਮੈਨੂੰ ਕੋਈ ਰੱਬ ਦਾ ਪਿਆਰਾ ਮਿਲੇ ਮਨ ਯਾਰ ਕੋ ਧਨ ਰਾਖੋ ਆਗ ਮਨ ਕੀ ਮਤ ਮੋਇ ਸਗਲ ਤਿਆਗ ਮਨ ਵੀ ਅਰਪਣ ਕਰ ਦਵਾਂ ਉਸ ਸੰਤ ਸਾਧੂ ਨੂੰ ਧਨ ਵੀ ਅੱਗੇ ਰੱਖਾਂਗੇ ਤੇਰਾ ਹੈ ਮੇਰਾ ਕੁਝ ਨਹੀਂ ਮਨ ਦੀ ਮਤ ਸੰਪੂਰਨ ਹੀ ਤਿਆਗੀ ਜੋ ਪ੍ਰਭ ਕੀ ਘਰ ਕਥਾ ਸੁਣਾਵੇ ਅਨ ਦਿਨ ਫਿਰੋਂ ਤਿਸ ਪਿਛੈ ਵਿਰਾਗੀ ਜੋ ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਪ੍ਰਭੂ ਦੀ ਕਥਾ ਸੁਣਾ ਦੇ ਤੇ ਸੰਤ ਦੇ ਪਿੱਛੇ ਦਿਨ ਰਾਤ ਵਿਰਾਗੀ ਹੋਈ ਫਿਰਾਂ ਉਹ ਰੱਬ ਦਾ ਪਿਆਰਾ ਹੈ ਪੂਰਬ ਕਰਮ ਅੰਕੁਰ ਜਬ ਪ੍ਰਗਟੇ
भेटो पुरख रस कवैरागी। जब पूर्व पुन किते कोई फल देने नु उदत होए प्यारे हो तो पुरख रस का आत्मा नंदी और विराग श्री ब्रह्म देव टी फिर गुरु मिलया। बेटे ओ अंधेर मिलत हार नानक जन्म जन्म की सोई जागी। तिस पुरश की कृपा से खरी नो मिलदियां ही अग्ञान निवृत्त होया। जन्म जन्म की जो बुद्धि सुती पई सी सो विद्या निंदरा तो जाग पई। बेटे ओ अंधेर मिलत हार नानक जन्म जन्म की सोई जागी। सुता मन जाग पया अग्ञान निवृत्त होया। बुद्धि सुती पई अविद्या निंदा तो जाग आई रंग लगे आ परमेश्वर मिले आ। गौड़ी महला पंजो देख सरे पांकी सिमर हर पांक मिल साधु सरण गहो पूर राम रतन हियर संग सतगुरु पातशाह गुरु अर्जन देव महाराज जी जीव नू पंखी रूप कह के उपदेश देंदे ने। देख सरे पंखी सिमर हर पांख देख सरे जीव रूप पंखी जे कहें किवें दिखसा पातशाह कहते ने मिल साधु सरण गहो पूरन राम रतन ही रह संगरा। संतां दे साथ मिल रब दे जना दी संगत का तिन्हां दी शरण ग्रहण कर। जे कई पंखी दे तां दो पद हुंदे ने जो पंखी हुंदे मैं किहड़े पदां करके दिखसा पातशाह कहिंदे ने पूरन राम रतन दा हिरदे विच ध्यान रख परमेश्वर दे नाम दा बाणी करके सिमरन कर एही पांक ने। भ्रम की कोई तृष्णा रस पंकज अत तीखण मोह की वास। भ्रम की छपड़ी कोई संसार विच तो निकस जे कहे छपड़ी विच तां चिक्कड़ हुंदा है। पातशाह कहिंदे विखे रसां दी जो तृष्णा है सो ते छपड़ी तो उत्पन्न होया होया चिक्कड़ है जो विषय विकारां दी तृष्णा। जे कहे छपड़िया पर पंछी फसाने नूं वधकां दी जाली भी फसारी हुंदी है। पातशाह कहिंदे अति तीखण तेज वसावणे विच मोह दी जाली फसारी है परमेश्वर ने मोह दी जाली। जे कहे इस जाली नूं किवें कटिए जो मोह दी जाली पातशाह फरमाउंदे ने काटन हार जगत गुर गोबिंद चरण कमल ताके करो निवास। कटने वाले जगत दे गुरु गोबिंद ने ते चरण कमलां विच निवास करो चरण पासो आके परमेश्वर दे चरणां दा आसरा करिया मोह निवृत्त हो। जे कहे आसरा लैणे दा क्या स्वरूप है पातशाह उपदेश दिंदे कि भाई इस तरह बेनती करो कर कृपा गोबिंद प्रभ प्रीतम दीना नाथ सुनो अरदास। हे गोबिंद मेरे वाहे गुरु परिपूर्ण परमात्मा हे दीन बंधु दीना नाथ प्यारे दया करके मेरी अरदास बेनती सदवण करो। कर कहलो नानक के स्वामी जियो पेंड सब तुमरी रास। हे स्वामी जियो शरीर प्राण रूप पूंजी सब तेरी मेरा हाथ पकड़ लवो। गौड़ी महला पांजो हर पेखन को सिमरत मन मेरा आस प्यासी चित वो दिन रैनी है कोई संत मिलावै नेरा। मेरा मन परमेश्वर दे देखने नूं सिमरत रहा है
ਆਸਾਂ ਕਰਕੇ ਤ੍ਰਿਖਤ ਹੋਈ ਤੇ ਨਰੈਣ ਚਿਤ ਵਧੀਖਾਂ ਕਦੋਂ ਦਿਦਾਰੇ ਲੋਕ। ਐਸਾ ਕੋਈ ਰੱਬ ਦਾ ਜਨ ਸੰਤ ਹੈ ਜੋ ਸਮੀਪ ਹੀ ਮੈਨੂੰ ਮਿਲਾ ਦੇਵੇ, ਕਿਰਪਾ ਕਰੇ। ਸੇਵਾ ਕਰੋ ਦਾਸ ਦਾਸਨ ਕੀ, ਅਨਕ ਭਾਂਤ ਤਿਸ ਕਰੋ ਨਿਹੋਰਾ। ਤੇ ਸੰਤ ਦੇ ਦਾਸਾਂ ਦੀ ਦਾਸੀ ਹੋ ਕੇ ਮੈਂ ਸੇਵਾ ਕਰਾਂ, ਟਹਿਲ ਘੁਮਾਵਾਂ, ਅਨੇਕ ਤਰ੍ਹਾਂ ਅਹਿਸਾਨ ਮੰਨਣਾ ਕਰਾਂ। ਤੋਲਾ ਤਾਰ ਤੋਲੇ ਸੁਖ ਸਗਲ, ਬਿਨ ਹਰ ਦਰਸ ਸਬੋਹੀ ਤੋਰਾ। ਬੁੱਧੀ ਰੂਪੀ ਤਕੜੀ ਵਿੱਚ ਵਿਵੇਕ ਰੂਪੀ ਵੱਟਾ ਪਾ ਕੇ ਸਗਲੇ ਮਾਤ ਲੋਕ ਤੋਂ ਲੈ ਕੇ ਬ੍ਰਹਮ ਲੋਕ ਪਰਯੰਤ ਸੁਖ ਵਿਚਾਰੇ। ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਦੇ ਦਰਸ਼ਨ ਦੇ ਸੁੱਖ ਤੋਂ ਬਿਨਾਂ ਜਿਤਨਾ ਵਿਸ਼ੇ ਵਿਕਾਰਾਂ ਦੇ ਸੁੱਖ ਨੇ ਪਿਆਰੇ ਹੋ, ਤੇ ਕਰਕੇ ਤੋਸ਼ਨੇ ਕਿ ਵੇਖੇ ਤੇ ਇੰਦਰੇ ਦੇ ਸੰਬੰਧ ਪਰਯੰਤ ਸੁੱਖ ਹੁੰਦਾ ਹੈ। ਵਿਯੋਗ ਨਾਲ ਫਿਰ ਸੁੱਖ ਦਾ ਲੇਸ ਵੀ ਨਹੀਂ ਰਹਿੰਦਾ ਜਦੋਂ ਵਿਯੋਗ ਹੋ ਜਾਂਦਾ। ਵਿਸ਼ਿਆਂ ਦਾ ਸੁੱਖ ਦਾ ਖਿੰਨ ਭਗਤ ਹੈ, ਇੰਦਰਿਆਂ ਦੇ ਸੰਬੰਧ ਨਾਲ ਹੀ ਸੁੱਖ ਹੈ, ਉਹ ਖਿੰਨ ਮਤ ਖਿੰਨ ਭੰਗਰ ਹੈ। ਸੰਤ ਪ੍ਰਸਾਦ ਗਾਏ ਗੁਣ ਸਾਗਰ, ਜਨਮ ਜਨਮ ਕੋ ਜਾਤ ਬੋਰਾ। ਜਬ ਸੰਤਾਂ ਦੀ ਕਿਰਪਾ ਕਰਕੇ ਸਾਗਰ ਰੂਪ ਅਥਾ ਪਰਮੇਸ਼ਰ ਦੇ ਗੁਣ ਗਾਏ, ਤਬ ਜਨਮ ਜਨਮਾਤਰਾਂ ਦਾ ਜੋ ਮਨ ਸੰਸਾਰ ਦੀ ਤਰਫ ਜਾਂਦਾ ਹੈ, ਸੋ ਤਬ ਮੋੜ ਲਿਆ। ਸੰਤ ਪ੍ਰਸਾਦ ਗਾਏ ਗੁਣ ਸਾਗਰ, ਜਨਮ ਜਨਮ ਕੋ ਜਾਤ ਬਹੋਰਾ। ਆਨੰਦ ਸੁਖ ਭੇਟ ਤਖਾਰੈ ਨਾਨਕ, ਜਨਮ ਕਰਤਾਰਥ ਸਫਲ ਸਵੇਰਾ। ਪਰਮੇਸ਼ੁਰ ਦੇ ਮਿਲਦਿਆਂ ਤੀ ਸੁਖ ਆਤਮ ਆਨੰਦ ਪ੍ਰਾਪਤ ਹੋਇਆ, ਮਿਲਿਆ ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਮਿਲਿਆ, ਜਨਮ ਕਰਤਾਰਥ ਹੋ ਗਿਆ, ਸੋ ਵੇਲਾ ਸਵੇਰਾ ਸਫਲ ਹੋ ਗਿਆ। ਇਹ ਜਨਮ ਅਮੋਲ ਰਾਗ ਗੌੜੀ ਪੂਰਵੀ ਮਹੱਲਾ ਪੰਜੋ, ਇੱਕ ਓਅੰਕਾਰ ਸਤਿਗੁਰ ਪ੍ਰਸਾਦ। ਕਿਨ ਬਿਦ ਮਿਲੈ ਗੁਸਾਈ ਮੇਰੇ ਰਾਮ ਰਾਏ, ਕੋਈ ਐਸਾ ਸੰਤ ਸਹਿਜ ਸੁਖ ਦਾਤਾ, ਬੁਹੇ ਮਾਰਗ ਦੇਵ ਤਾਈਆ। ਪਾਤਸ਼ਾਹ ਗੁਰੂ ਅਰਜਨ ਦੇਵ ਮਹਾਰਾਜ ਜੀ ਪਾਵਨ ਉਪਦੇਸ਼ ਦਿੰਦੇ ਹੋਏ ਰੱਬ ਦੇ ਜਨਾਂ ਸੰਤਾਂ ਅੱਗੇ ਬੇਨਤੀ ਫਰਮਾਉਂਦੇ ਨੇ, ਕਿੰਨ ਬਿਦ ਮਿਲੈ ਗੁਸਾਈ ਮੇਰੇ ਰਾਮ ਰਾਏ। ਹੇ ਸੰਤੋ, ਮੈਨੂੰ ਰਾਮ ਰਾਜਾ ਮਾਲਕ ਕਿਸ ਪ੍ਰਕਾਰ ਮਿਲੇਗਾ? ਤੁਹਾਡੇ ਵਿੱਚ ਕੋਈ ਐਸਾ ਹੈ, ਕੋਈ ਐਸਾ ਸੰਤ ਸਹਿਜ ਸੁਖ ਦਾਤਾ, ਮੋਹਿ ਮਾਰਗ ਦੇ ਬਤਾਏ, ਜੋ ਆਤਮ ਸੁਖ ਦੇ ਦੇਣ ਵਾਲਾ ਹੋਵੇ, ਆਨੰਦੀ ਹੋਵੇ, ਮਿਲਿਆ ਹੋਇਆ ਹੋਵੇ, ਕੱਚਾ ਨਾ ਹੋਵੇ, ਮੈਨੂੰ ਪਰਮੇਸ਼ਰ ਦਾ ਮਾਰਗ ਰਸਤਾ ਬਤਾ ਦੇਵੇ, ਕਿ ਇਸ ਮਾਰਗ ਮੇਰਾ ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਮਿਲੇਗਾ। ਅੰਤਰ ਅਲਖ ਨਾ ਜਾਈ ਲਖਿਆ, ਵਿੱਚ ਪੜਦਾ ਹੋ ਮੈਂ ਪਾਈ। ਆਪਣੇ ਅੰਤਰ ਹੀ ਅਲਖ ਰੂਪ ਆਤਮਾ ਹੈ, ਲਖਿਆ ਨਹੀਂ ਜਾਂਦਾ। ਜੇ ਕਹੇ ਕਿਉਂ ਨਹੀਂ ਲਖਿਆ ਜਾਂਦਾ? ਮਾਇਆ ਨੇ, ਕਿਉਂਕਿ ਮਾਇਆ ਬੜੀ ਬਲ ਵਾਲੀ ਹੈ, ਜਿਸ ਮਾਇਆ ਨੇ ਤਿੰਨਾਂ ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ ਮੋਹਿਆ ਹੈ, ਐਸੀ ਮਾਇਆ ਹੈ। ਇਹ ਮਾਇਆ ਵੀ ਪ੍ਰਭੂ ਦੀ ਛਾਇਆ ਹੈ। ਮਹਾ ਮਾਇਆ ਤਾਂ ਕੀ ਹੈ ਛਾਇਆ, ਮਾਇਆ ਨੇ ਮਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਅਵਰਨ ਰੂਪ ਖੰਤਾ ਮਮਤਾ ਪਾ ਦਿੱਤੀ, ਐਸਾ ਪੜਦਾ ਪਾ ਦਿੱਤਾ ਮਾਇਆ ਨੇ, ਐਸਾ ਪੜਦਾ ਪਾਇਆ ਹੈ। ਮਾਇਆ ਮੋਹੀ ਸਭੋ ਜਗ ਸੋਇਆ, ਇਹੋ ਭਰਮ ਕਹੋ ਕਿਉਂ ਜਾਈ।
पातशाह फरमाउंदी ने माया दे मोह विच सब जगत सुत्ता पिया अज्ञान विद्या दी अंधेरी रात विच सुत्ता सूझी ही नहीं ज्ञान ही नहीं माया मोहे सबो जग सोया इहो भरम कहो क्यों जाई ये भरम नूं माया कहो किवें जावेगी पातशाह फरमाउंदे ने एका संगत इकत ग्रह वसते मिल बात न करते भाई एक ही चेतन दे संबंध करके जड़ दे चेतन हो रहे एक ही शरीर रूपी घर विच वसते नहीं किते दूर नहीं रहते एक तन विच नहीं पातशाह फरमाउंदे तन एक हे भाई आपस विच मिल के बात नहीं करते एका संगत इकत ग्रह बसते मिल बात ना करते भाई अपने अपने विषय नूं ग्रहण करते नहीं मिलने की बात ही नहीं कि मिलना ऐसा एक होना ये जगत विच ये वरतारे आम वरतदे ने एक परिवार विच ही नहीं पर मिलदे ने मिलने की बात गल ही नहीं अपने अपने विहारां वल एक वस्त बिन पंच दहेले ओह वस्त अगोचर ठाई एक आत्म वस्तु दी प्राप्ति बिन पंच ज्ञान इंद्रे दुखी रहिंदे ने प्यारे इह ज्ञान इंद्रे पंज ने बड़े दुखी रहिंदे जद तक आत्म वस्तु दी प्राप्ति ना ओह अविखे रूप वस्तु शरीर स्थान दे विच है किते दूर नहीं बेनती की पातशाह फिर प्राप्ति कठिन क्यों है तो हिरदे घर सतगुरु फरमाते ने जिस कागरे हो तिन दिया ताला कुंजी गुर सौ पाई जिस परमेश्वर का एक घर ग्रह है क्योंकि तन परमेश्वर का है बनाया भी उस परमेश्वर ने है पौन पानी अग्नि आकाश धरती पंज तत् ने पंजा तत्तां दे जरिए सुंदर तन बनाया मेरे वाहिगुरु ने बिच आप बैठा है सतगुरु फरमाउंदे एहो जग सच्चे की है कोठड़ी सच्चे का बिच वास बिच आप बैठा है जिसका गिरहो तिन दिया ताला कुंजी गुर सौ पाई जिस परमेश्वर का यह ग्रह है तिसने अज्ञान रूपी जिंदा ला दिता कहदा जिंदा अज्ञान दा अविद्या दा यह जिंदा है क्योंकि ज्ञान दी कुंजी गुरु दे हाथ विच है जिवें दुनिया भी जिंदा कुंजी तो बिना नहीं खुलदा ऐसा अज्ञान रूपी जिंदा लाया और ब्रह्म विद्या जो ब्रह्म विद्या रूपी कुंजी यह किथे है यह गुरु नूं सौंपी है अनहद बाणी पूंजी संतन हथ राखी कुंजी रब दे जना नूं सौंपी और गुरु तो ही पाई दी है गुरु तो बिना नहीं पावे मनुख बड़े जतन उपाव करे मैं इंज तो इंज कर लवांगा पा लवांगा पर प्राप्ति नहीं पातशाह फरमाउंदे ने गुरु तो बिना नहीं गुरबिन कोर आधार गुरु बिन समझ ना आवै गुर बिन सुल्तना सिद्ध गुरु बिन मुक्त ना पावे गुरु तो बिना शाह बिना गत नहीं गुरु बिना पत नहीं अनक उपाव करे नहीं पावे बिन सतगुर शरण आई सतगुरु दे आसरे तो बिना मेरी वाही गुरु दी टेक तो बिना शरण तो बिना अनेक उपाव भी कर लवे बड़े जतन करे और विद्या रूप कुंजी नूं प्यारी नहीं पा सकता जिनके बंधन काटे सतगुर तिन साध संगत लेवलाई जिन्हां दे बंधन गुरदेव ने कटे ने तिन्हां ने साध संगत विच मिल के अपने सूह विच विरती ला लई पांच जना मिल मंगल गाया हर नानक भीर ना पाई जिन्हां ने संत जना दे साथ मिल के परमेश्वर का जस गायन किया गुण गाए ये प्यारियो तिन पुरशां विच खरी विच भेद नहीं
पंच जना मिल मंगल गाया, क्योंकि पंच संत प्रवान ने, पंच प्रवान पंच प्रधान, पंचे पाव है तर्क है, क्योंकि पंच संत रब दे जन उन्हां नाल मिल के संग करके साधुआं दा विधि वाहे गुरु दा जस गाया कि भाई तीन पुरशां विचो हरी विच कोई भेद ना रहा, एक हो गए हर नानक भेद ना पाई, मेरे राम राय इन बिद मिले गुसाई। गुरु अर्जन देव महाराज जी फरमाउंदे ने इस प्रकार जो सतगुरु कहते ने मेरे स्वामी राम राजा इंज मिलते सहज भया ब्रह्म खिन बहनाठा मिल ज्योति जोत समाई राव। दूजा सहज भया ब्रह्म खिन बहनाठा मिल ज्योति जोत समाई पातशाह फरमाते ने जब ज्ञान होया, क्योंकि प्रकाश चानन हो गया जब ज्ञान होया, तब भरम उसी खिन विच ही चला जाता है, जिवें सूरज उदय काल विच ही अंधेरा चला जाता है, जब सूरज उदय होया अंधेरे का विनाश हो गया, मिलके फिर ज्योति परमेश्वर विच जीव की जोत अभेद होगी, ज्योति जोत रली संपूर्ण थी आराम एक हो गए। पातशाह फरमाते ने गौड़ी महला पंजो ऐसो पद चो पायो करी कृपा दयाल बीठ ले सतगुर मुझे बतायो ऐसो परचो पायो कि मेरे प्रभु ते साडे मन विच जिज्ञासा काल दे विच अपना ऐसा परचा पाया सी ही दीन वलू दीन दयाल उत्पति पालना शिंगार करता परमेश्वर जब तैं कृपा की तब सतगुरु ने मैनू तेरा स्वरूप बता दिता। सतगुरु की कृपा का फल सतगुरु फरमाते ने कैसा फल है जत कत देखो तत तत तुम ही बोए एहो विश्वास होए आयो जत कत देखो तत तत तुम ही मोहे एहो विश्वास होए आयो जिथे किथे भी देखदा सर्व स्थान विच तू ही तू है मैनू ये नेचा गवाया कै पै करो अरदास बेनती जो सुन तू है रगरायो किस दे पास निम्रता पूर्वक बेनती करा पातशाह कि रगराया जो तू तो सुनदा है देखदा है बिन बोलिया सब किछ जानता किसी आगे की चै अरदास तू तो बिना बोलिया तो जानता है अंतर दा प्रेरक है मेरे वाहे गुरु जानी जान है लहो सहसा बंधन गुर तोरे ता सदा सहज सुख पायो जब गुरु ने बंधन तोड़ देते टूटे बंधन जास के होआ साधु संग रब दे जन दा संग होया बंधन टूट गए सहसा लै गया सदीवी रहने वाला आत्म सुख स्वभाव की ही मिलिया होना सा सोई फोन हो सी सुख दुख कौंद कायो जो भूत काल विच सी ओही वर्तमान काल विच है सोई तो भविखत काल विच होवेगा आद सच जुगाद सच है पी सच नानक होसी पी सच उसरी भी है सदा है तन तन बाबा ईसर सिंह महाराज जी ने बख्शा करनी है जो पिछे सी हुण है वह अगे भी होगा वह सदी भी है सदा है अविनाशी है जन्म मरण विच नहीं आवण वाला पातशाह फरमाउंदे ने होना सा सोई पुन होसी सुख दुख कौं दिखायो
जो होना सी होया, जो तू करेगा सोई बोड़ो अब। जब ऐसे भावना हुई तब सुख दुख किथे देखने विच आउंदे ने, फिर नहीं आउंदे कि कर्ण खाल मेरा मालिक है। भाव यह कि आप नूं सुख दुख से असंग ही मनदे ने रब दे प्यारे। खंड ब्रह्मांड का एक ठाणा, गुर पर दा खोल दिखायो। खंडा ब्रह्मंडा दा मालक ही मेरे वाहिगुरु गुरु नानक, जो एक अदुती तू ही है, कोई दूजा। खंड ब्रह्मांड का एको ठाणा, गुर पर दा खोल दिखायो। ये पर्दा किसने खोलिया? हिरदे विच ही सी, अस्थिति सी। तो तेरा ठाणा तो हिरदे घर विच है मेरे वाहे। तो गुरु तो बिना नहीं जानिया जाता, गुरु तो बिना दे। खंडा ब्रह्मंडा विच इको आप दा ठाणा तू बैठा है। सो तू अज्ञान रूप पड़दा कोल के गुरु ने रुका दिता, क्योंकि गुरु आप मिले नहीं वो बुला देते। ज्ञान अंजन गुर दिया अज्ञान अंधेर बदास, हर कृपा ते संत भेटिया नानक मन परगास। कृपा वाहे पूरन संत मिल गया, ज्ञान दा प्रकाश अज्ञान दा नास होया। नौ निज नामन दान इक ठाई, तो बाहर कै ठह जायो। जिस तेरा नाम जो ज्ञान ध्यान रूप है, सो तू जब एक ठाई हिरदे स्थान विच जाने आ, तो बाहर ढूंढने दे वास्ते किथे जाना? असी ढूंढन नहीं जाते, अंतर मुख वृत्ती रहती है। नाम रूप नु अलंबन नहीं करते। अब दृष्टांत से सर्व रचना नु ब्रह्म रूप दिखाते हुए सतगुरु उपदेश दिंदे ने। एक कनक अनक भांत साजी, बहु प्रकार रचायो। जैसे एक ही श्रवण दी रहनी सोने दी रहनी, ऐसी रेणी सोने दी अनेक भांत कंगन मुंदरी आदि करके रची गई। सुनियारे ने भिन्न भिन्न उसके गहने बना दिए। और सोने दी गली रेणी तो एक है, पर भिन्न भिन्न भांत भांत अनेक प्रकार के कंगन मुंदरी कड़ा आदिक बड़े कुछ बनाए। जब तेना दा वास्तव रूप विचारिया कि वास्तव रूप की है, तब सर्व भूखण सोना रूप ही ने। सर्व भूखण बड़े भूखण बना दिते सुनियारे ने, पर सर्व भूखण ही वो सोना रूप। तैसे ही बहुत प्रकार अंडज जेरज सेतज उत्पत, ये चार खानियां ने। अंडज जो अंडियां तो पैदा होते, जेरज जो जेर तो मनुख आदि, अंडज बोरी आदि, उत्पत सेतज जो बैल तो जुआ आदि, और धरती तो गड़ोए आदि। चार खानियां दी जीव ने, अंडज जेरज उत्पुज सेतज तेरे कीते जनता। पर सजन वाला सबना नु आप एक परमेश्वर वाहे पातशाह फरमाउंदे ने। एक कनक अनक पांत साजी, बहु प्रकार रचायो। मनुख देवता दैंत आदिक रूप करके जगत माया द्वारे ही मेरे परवदगार तैं साजिया है रचिया। क्योंकि साजन वाला एक परमेश्वर है, अवल अल है दूर ही उपाया। कुदरत के सब बंदे एक नूर ते सब जग उपजया, कौन भले को मंदे। एक नूर तो सबना दी रचना, कोई अपने कर्मा करके भले ने, कर्मा करके बुरे ने। क्योंकि साजन वाला सबना नू एक ही मालक है। एक पिता एक सके हम बालक, तू मेरा गुर खाई। एक दे बालकेगा पिता भी एक है। पातशाह फरमाउंदे ने
वास्तव से विचार करिए कि हे मेरे वाहिगुरु ये विचारे आ तब सर्व परपंच की निकले आ कि ब्रह्म रूप ही क्योंकि एक तो ही रचना है एक दा ही हुक्म चलता एक नाल जन्म एक नाल मरण है सज्जन वाला भी एक ही है एक दा हुक्म चलता है पातशाह फरमाउंदे ने हुक्म है अंदर सब को वाहन हुक्म ना कोई सारे ही उसके हुक्म दे विच ने बाहर को अपने हुक्म दे विच ही रखदा कौ नानक परम गुर कोई है एव तत तत मिलायो गुरु अर्जुन देव महाराज जी फरमाउंदे ने कहो नानक परम गुर कोई है एव तत तत मिलायो इस प्रकार प्यारे समर्थ गुरु ने परम की पंक्ति ही खो दी परम निवृत हो गया वो तत् तत् दो मिला दिता एक हो गए क्योंकि गुरु की बख्शिश रहमत गुरु ने ही ज्ञान बख्शना है गुरु वाले बनीए सतगुरु के उपदेश से चलीए गुर शब्दी गुरमतीए बनीए नाम नूं जपीए ए अमोलक जन्म मिले इस जन्म का प्यारियो लाहा लईए नित दे नेमी बढ़िए संग करिए सत पुरशां दा अपना अमोलक जन्म सफल हो जावे ए अचूत जन गुण तास हे संगी हे निरंकार हे निर्गुण सब टेक हे गोविंद हे गुण निधान या कै सदा परंपर हर हरे हैप्पी होवन हार हे संता कै सदा संग निदाराधार हे ठाकर हो दास रो निर्गुण